न्यूज चॅनल भंते विनाचार्य यांची महाबोधी महाविहार मुक्तीसाठी महायात्रा संपूर्ण भारतभर भंते विनाचार्य यांची महाबोधी महाविहार मुक्तीसाठी महायात्रा चालू आहे त्याच अनुषंगाने आज दिनांक सोळा सप्टेंबर दोन हजार पंचवीस रोजी दिग्रस येथे त्यांची ते महायात्रा आली होती त्यामुळे दिग्रस शहरातील सर्व बौद्ध अनुयायांनी त्यांचे मोठ्या प्रमाणात स्वागत केले दिग्र शहराच्या प्रमुख मार्गाने महाबोधी मुक्तीसाठी आलेले भंते विनाचार्य यांचे पुष्प अर्पण करून त्यांना त्यांचे स्वागत केले संपूर्ण रस्त्यावर पुष्पाचा वर्षाव करून भंते विनाचार्य यांचे स्वागत करताना भंते विनाचार्य यांनी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या पुतळ्याला माल्या अर्पण केली त्यानंतर मा जिजाऊ सांस्कृतिक भवनामध्ये सभेचे रूपांतर झाले या सभेमध्ये त्यांनी बौद्ध अन्वयांना उद्बोधन करताना येत्या बारा फेब्रुवारी दोन हजार सव्वीस रोजी दिल्ली येथे महामोर्चाचे आयोजन करण्यात आले असल्याचे सांगितले भंते विनाचार्य यांनी महाबोधी महाविहार मुक्तीसाठी तुरुंगवास देखील भोगलेला आहे त्यामुळेच त्यांची भारतभर लोकप्रियता वाढत आहे सोळा सप्टेंबर को महाबोधि महाविहार मुक्ति आंदोलन की धमध्वज संवाद यात्रा आज डिग्रेस है नग्रस डिग्रस yeah. पहुंची है और यहाँ के उपासकों में जो जोश है उत्साह है और वो बोल रहे हैं कि हमारा मिशन पूरा होगा तो वो खबर है उनको आज नहीं ये दो तो पाँच छः महीने से पूरे देश में माहौल बना हुआ है और पाँच छः महीने और बाकी है आने वाले बारह फरवरी तक भारत में माहौल इसका दस गुना होने वाला है तो जब माहौल पूरे भारत का बदलेगा पूरे भारत का अम्बेडकरवादी बहुजन समाज भारत का बौद्ध समाज जब दिल्ली में जाएगा और दिल्ली पूरी तरह से जाम हो जाएगी तो ये उत्साह है कि हम पहली बार एक सौ साल में भारत के लाखों करोड़ों बुद्धिस्ट दिल्ली में एकजुट होकर महाबोधि महावियार मुक्ति आंदोलन को सफल बनाएंगे और ये कहेंगे कि ये एक लड़ाई है बौद्धों की आखिरी लड़ाई है और उस लड़ाई के बाद महाबोधि महावियार मुक्त होगा बी टी होगा तो आप आपके चैनल के माध्यम से भारत के इतिहास में ये पहला इतिहास होगा कि भारत के बौद्ध दिल्ली में एकजुट होकर महाबोधि महाव्यार की मुक्ति की लड़ाई लड़ेंगे और यहाँ बहुत बड़े पैमाने पर समाज की तरफ से बौद्ध समाज की तरफ से मुक्ति आंदोलन को यात्रा को समर्थन मिला सहयोग मिला मुक्तिदाता न्यूज साठी मी गौतम तुपसुंदर सुंदर संदेश तुपसुंदर है